हरियाणे तर यार हरियाणे ते सोआ पर भारी 2-4 हरियाणे ते प्यार तू एरिए में हो रहा बदनाम गाभरू ओले सोले करे सारे काम गाभरू जमीन कुकर लिखा हुआ है रंपड़े अरे क्या मारे रे तेरा का जो इसकी मां का नहीं रुक रहे है हमारी घर में एक पटोला तू फिर पटोला से को नहीं क्या को मेरी मां मार के रे बाबू उसका तो संकट काट दिया मेरे मारे पटोला को था आ जाए रोटी खाने चलेंगे यहाँ पे तारा सारा कौन बने जटता मेट देंगे क्या तो मेट देगा रुकुम कर मेट देगा खान खाने छोरा ही बोटी देगा डगले वाला छोरा तिरोज का जो बताऊं को भाई गुंडारी एक काले खाने का यू मार सरो जा एक डंडा नहीं उठाया इस पे ठीक है भाई कर लिए जो दिल पे बने अरे हो रहा इतना छोटा खाता हो रहा जुगरे बहू के ये लेते जुमारिया है अरे छोरे हां बाबू है वो को राहुल हाथ दे क्या उसका इलाज बनाना पड़ेगा बाबू एक बात कहूं है ये मेरा सटन दिमाग में आइडिया आया है बता आजकल कोरोना की बीमारी तो चल ही रही है हाँ और उसमें फोन करके उसमें डरावांगे यहाँ पे अच्छा हाँ उसका 3 दिन तक जंगल पानी नहीं उतरेगा हाँ बाबू है तो कौन बेटा पड़े पे बाबू है हाँ। तो मेरा अपना नंबर पड़ा है उनका घर का ले पे मिला दे ले बाबू मिलाऊंगा मैं ले बाबू है हेलो हाँ तो लिया कसाई ने हेलो वो कौन सा कमीने बोल रहा है मैं बोल रहा हूँ कोरोना कोरोना किस कमीने का फोन पागा भाई हाँ बोले मैं तारे घर आ रहा हूँ यार के कोरोना की बुआ ब्याह रखी है ना यार तो मेरे मम्मी में बैठ रखी है कलर पटवाना पड़ेगा ये नंबर रामपुर का फोन है भाई इनका तो बड़ी छुट्टी में करा जा क्या पड़ा गरीब ना तू हाथ लाजी बाल रे जबैन कोई कदिया जी बाल रे जबैन कोई कदिया क्या करेगा चेक कर लिया तो है बाबू बेटा पीट दीवान तू का ये लगी तो गांव हमारे आपको ये वीडियो कैसी लगी इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको सबसे बढ़िया लगा कमेंट में जरूर बताइए कमेंटों का ढूंढा उठा दो तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और बस दबाइएगा घंटी दबा दियो और आपके लिए नई नई स्वादु वीडियो निकालते रहेंगे और देखते रहियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में लिट्सिन देखिए आपको स्वाद आएगा बहुत ज्यादा बाय बाय ओ भाई रामपुर रुका है क्या इन्हें समझा ले इतना छोड़ा नहीं क्या कर दिया देखा है क्या क्या वो चढ़ता सिस्टम पड़ गया